दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मुंडीना एल सिरप के बारे में। इसका यूज़ कब करते हैं और किन किन कंडीशनों में करते हैं। यह एक एंटी हिस्टामिन सिरप है जो कि नॉर्मल खांसी हो, बच्चों में खांसी हो या किसी तरह का थ्रोट इन्फेक्शन हो या किसी तरह का कौन से आँख में जलन हो, किसी तरह की एलर्जी हो बच्चों में, तो इसका यूज़ करते हैं। ये नॉर्मली दिन में दो टाइम लेना है, जैसे कि 2.5 ml लेना है। बच्चों के वेट के हिसाब से इसका देते हैं। ये मार्केट में आपको ₹54 के आसपास मिल जाएगा।